तो गाइस आपको भी अगर हंसना है तो इस वीडियो को फुल देखो। देखो भाभी जी अंदर गाना गा रहे तो बहुत ही अच्छा गला है। अगर बाहर आ गया तो देखो ओ गला खराब हो गया। देखो फिर चलो अंदर जाएगा। देखो ओ अंदर आते ही गला अच्छा हो जाता है, फिर बाहर जाते हैं फिर गला खराब हो जाता है। देखो वैसा भाभी को कुछ समझ में नहीं आ रहा है। देखो क्यों ऐसा हो रहा है। फिर अंदर आ गया। अभी चलो देखते हैं। हाँ बहुत ही अच्छा है। अभी फिर बाहर जाएगा। देखो अभी देखो